हेलो फ्रेंड्स, क्या आप अपनी जिद्दी खांसी से बहुत परेशान हैं? तो लीजिए ये नुस्खा और इसकी आप 2 चम्मच से काफी राहत महसूस करेंगे। आपको लेना है 4 से 5 बादाम और रात भर आपको उसको सोख करके रखना है। इसके बाद आपको सुबह उठकर इसका एक पेस्ट तैयार करना है। बादाम का पेस्ट तैयार करने के बाद आपको बटर लेकर उसको मेल्ट करना है और 1 स्पून बटर उसी पेस्ट में बादाम के मिलाना है। आलमंड पेस्ट, बादाम पेस्ट और मेल्टेड बटर को एक बाउल में अच्छी तरीके से मिला लीजिए। अब जैसा कि हम बादाम के पेस्ट में 1 चम्मच बटर मिला चुके हैं, अब हमें 1 टेबलस्पून शुगर यानी कि शक्कर मिलाना है। लीजिए, आपका पेस्ट तैयार हो गया। इस पेस्ट को आप सुबह 1 चम्मच, शाम को 1 चम्मच लीजिए और देखिए आपको कितना फायदा होगा। 3 दिनों में आपकी खांसी जड़ से गायब हो जाएगी। सुबह 1 चम्मच, शाम को 1 चम्मच लेते रहिए और मेरे पेज को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।